सो हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, ब्यूटीफुल सनराइज़ के साथ आप सभी को नमस्कार, जय श्री राम। तो आज का व्लॉग अपन अभी स्टार्ट कर रहे हैं। सुबह 8:30 बज गई है 8। तो बस अभी मैं उठ गया हूँ और चाय वाय पी ली है बढ़िया। थोड़ा गला लगा हुआ है तो गर्म पानी से थोड़ा गरारे कर लिए हैं, गर्म पानी पी लिया। अभी जा रहा हूँ मैं भाई को स्कूल छोड़ने। तो चलिए स्कूल छोड़ के आते हैं, फिर अपने कोचिंग के लिए रेडी होंगे। ओके तो गाइस अभी ये वाली स्कूटी है पेप। तो ये तो ठंड की वजह से गाइस इसका इंजन ठंडा पड़ गया है, चालू ही नहीं हो रही। किक लगानी पड़ेगी, चलिए किक लगाता हूँ। गाइस स्टार्ट हो गई है हमारी गाड़ी किक से, बहुत ज़ोर से किक लगाई। चलिए छोड़ने चलते हैं हम नानू को। गाड़ी हमारी स्टार्ट हो गई है गाइस, देखिए नानू है एकदम रेडी। तो गाइस गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, अब हम स्कूल जा रहे हैं। इधर मुकुल गाड़ी चला रहा है, मेरे स्कूल का टाइमिंग भी हो चुका है। तो आपको बीच बीच में क्लिप्स दिखाते रहेंगे एमपी नगर के। अभी तो हम इधर कॉलोनी नहीं है, तो हम पहुँचते हैं और आपको बताते हैं। बाय। गाइस हम अब 7 नंबर आ चुके हैं, यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है, मेरा स्कूल पास में ही है। उस दिन हम किट्टू के बर्थडे में इधर ही आए थे, अगर आपने पुराना ब्लॉग नहीं देखा तो वो देख लो। तो भाई स्कूल आ गया है, प्रसन्न अपने भाई नानू को अपन ने छोड़ दिया। चलिए अब वापस घर चलते हैं, फटाफट कोचिंग के लिए रेडी होते हैं। सो फ्रेंड्स नहा धो के मंदिर से आके पूजा कर लिए, खाना वाना खा लिया, इनमें कोचिंग के लिए हो गया हूँ रेडी। लेकिन अभी थोड़ी देर से जाऊंगा, आज 1 घंटे लेट जाऊंगा मैं कोचिंग। तो अभी मैं बैठ के कर रहा हूँ होमवर्क। तो चलिए ये होमवर्क कर लेते हैं, फिर थोड़ी देर से चलते हैं कोचिंग। ओके तो गाइस अपना कल का होमवर्क जो वर्क था वो गया कंप्लीट। चलिए अब चलते हैं कोचिंग। ओके अब मैं जा रहा हूँ क्लास, ये सब कर लिया मैंने। सो फ्रेंड्स जा रहा हूँ अब मैं कोचिंग, देखते हैं कोई लिफ्ट मिल जाएगी तो जाते हैं लिफ्ट लेके कोचिंग। ओके दवाई ले ली है मैंने, अभी सर्दी की ज़्यादा बहुत कफ कोल्ड हो गया है। तो ठीक है अब मैं शाम को ही आगे का व्लॉग शूट करूँगा। फ़ोन अब कोचिंग जाके बंद करके रखना पड़ता था। तो चलिए मिलते हैं फिर छुट्टी के बाद। ओके फ्रेंड्स 3:30 बज गई है, मेरी कोचिंग से छुट्टी हो गई है। एंड यार थोड़ी तबीयत से ठीक नहीं है तो मैं नहीं रुक रहा, सिर्फ स्टडी करने के लिए घर जा रहा हूँ। देखता हूँ कोई मिल जाए तो फिर डॉक्टर को दिखाने जाएंगे शायद, या फिर दवाई लेकर आराम करेंगे। फिर मिलता हूँ घर जाके।